हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब। तो अगर आप वाइन या इंटरटेनमेंट वीडियो बनाते हो या इवन आप टेक कैटेगरी में भी हो, तो आपने बहुत से वीडियोस देखे होंगे जिनमें साउंड इफेक्ट का यूज किया हुआ होता होगा। तो आपके मन में भी जरूर ख्याल आया होगा कि आखिर ये साउंड इफेक्ट जो है नो कॉपीराइट मतलब विदाउट कॉपीराइट कंटेंट कहाँ से डाउनलोड करते हैं। तो आज इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। तो सिंपली आप अपने फोन या पीसी में ब्राउजर ओपन कर ले। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको सिंपली गूगल में टाइप करना है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। तो चलिए मैं यहाँ टाइप कर लेता हूँ जल्दी से, और इसे क्लिक करके ओपन कर लेना। ओपन करके जो आपके सामने पहला लिंक आएगा उसमें आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक नया टैब ओपन हो जाएगा, पेज ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप चाहे तो नो को विदाउट कॉपीराइट कंटेंट म्यूजिक भी डाउनलोड कर सकते हो। और आप यहाँ पर साउंड इफेक्ट का ऑप्शन देख रहे होंगे, तो आपको सिंपली इसमें क्लिक कर देना है। और क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। आप देख सकते हैं कि आपके सामने बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ गए। आप चाहे तो यहाँ पर सिंपली आप किसी साउंड इफेक्ट का नेम सर्च करके भी आप उसे डाउनलोड कर सकते हो, या आप चाहे तो कैटेगरी भी चेंज करके आप डाउनलोड कर सकते हो। चलिए मैं आपको वेपन में दिखाता हूँ। जैसे कि वेपन में आप कैटेगरी सेलेक्ट किया तो आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा। आप चाहे तो इसे आप क्लिक करके आप यहाँ पर सुन भी सकते हो कि वो किस तरह का है। और इसे अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पर सिंपली डाउनलोड बटन में क्लिक करके उसे डाउनलोड कर सकते हो। देखिए यहाँ पर डाउनलोड होने लगा। और एक बात और बता दें कि जैसे कि आप ऑल कैटेगरी में आप सेलेक्ट करते हो, तो आप यहाँ पर देख सकते हो साउंड इफेक्ट के बगल में आपको टाइमिंग भी लिखाता है और कौन से कैटेगरी का है ये सब भी लिखाता है। तो आप यहाँ पर चाहे तो बहुत सारे आप साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। बस है कि फर्स्ट टाइम आपको थोड़ी सी सर्च करनी पड़ेगी, क्या है कि इसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट दिए हुए आप देख सकते हैं अल्फाबेट के अनुसार। तो आपको फर्स्ट टाइम थोड़ी सी सर्च करनी पड़ेगी। उसके बाद एक बार अगर आप डाउनलोड कर लेते हो तो आप अपने वीडियो में कभी भी बहुत आसानी से किसी भी साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारे साउंड इफेक्ट दिए हुए हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं इसी तरह के अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद। 1, 2, 3.